हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक रियलिटी वीडियोस। आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं HP Anatel 2060 वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो, जो कि हमने स्नैपडील से लिया है सिर्फ 2499 रुपीज़ में। सो लेट्स अनबॉक्स इट। चलो खोलें। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये लूज पैकेजिंग में है। आप देख सकते हैं ये लूज पैकेजिंग में इन्होंने कीबोर्ड दिया है। डब्ल्यू कहीं बॉक्स पे तो कहीं HP Anatel नहीं लिखा। लेट्स सी। एप्लीकेंट नेम HP कोरिया लिमिटेड, मॉडल नंबर SK2030। लेट्स सी। ये है आपका कीबोर्ड। ये है बिल 2499 रुपीज़ का। ये है वायरलेस माउस और डोंगल। माउस काफ़ी अच्छा दिया हुआ है इन्होंने। ये अलग से भी अवेलेबल है, HP 3000X करके समथिंग लाइक, जिसकी कीमत है 550 मार्केट में। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी का माउस दिया है। इसमें 2 बैटरी लगेगी, बड़ी वाली। Anatel भी लिखा है इस पर। तो चलिए, ये तो हो गया माउस। इसमें बैटरी दी हुई नहीं है। ये है इसका डोंगल, जिससे कीबोर्ड और माउस को कनेक्ट किया जाएगा। चलिए देखते हैं कीबोर्ड कैसा है। ये है HP Anatel 2060 कीबोर्ड। आप देख सकते हैं बटन चिकलेट स्टाइल कीज में है, बिल्कुल लैपटॉप जैसे। काफ़ी स्मूथ फिनिश है, मेटेलिक टाइप, और बिल्कुल भी इसमें साउंड नहीं है ऐसे घिसने पे। लेट्स टाइप समथिंग। काफ़ी साइलेंट की दी हुई है, स्पेस बार में भी बिल्कुल आवाज़ नहीं है। कीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी दी हुई है। कीज़ इसकी अनएक्सपेक्टेड क्वालिटी है HP की। इसकी बिल्ड क्वालिटी देखते हैं, ये काफ़ी स्लिम है। बटन्स भी काफ़ी स्लीक दी हुई हैं। साइड प्रोफाइल भी बहुत स्लिम है इसका। ये है बैटरी कंपार्टमेंट, यहाँ बैटरी लगाई जाती है। इसमें 2 पेंसिल सेल लगेंगी, छोटी वाली। आप देख सकते हैं लिखा है इस पे HP Anatel। HP Anatel 2060 यहाँ लिखा हुआ है। बेसिकली ये Anatel कीबोर्ड नहीं है, ये मिस प्रिंट या मिस नॉलेज फैलाई जा रही है। अब आप देखिए, यह है HP Anatel 2060 कीबोर्ड। ठीक है, पिक्चर इसमें गलत दी हुई है, फोकस नहीं हो पा रहा है इसमें। हाँ, इसका असली नाम है HP Elite V2 कीबोर्ड, जो कि मार्केट में अवेलेबल है अमेज़ोन पे 8394 रुपीज़ का। आप देख सकते हैं इसकी कीज़, और ये बिल्कुल सेम है। HP की वेबसाइट पे आप देख सकते हैं इसका असली नाम है HP Elite V2 कीबोर्ड। इसको Anatel के नाम से सेल किया जा रहा है, और ये काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। मैं इसको हाईली रिकमेंड करूँगा। ये लैपटॉप कीज़ से भी बहुत बेटर है। अब आप देख सकते हैं लैपटॉप कीज़।
ये है लैपटॉप कीज़, काफ़ी छोटी कीज़ हैं इसकी। और इसकी कीज़ देखिए, बड़ी और काफ़ी अच्छा प्रिंट है इस पर, बिल्कुल साइलेंट कीज़ है। इसका असली नाम HP Elite V2 कीबोर्ड है एंड हम इसे हाईली रिकमेंड करेंगे बाय करने के लिए। किसी भी चिकलेट कीज से सबसे अच्छा कीबोर्ड अभी तक का हमने जो भी देखा है, ये सबसे अच्छा है। एप्पल मैक से भी अच्छा है इसका कीबोर्ड लगा हमें, सो वी विल रिकमेंड इट टू बाय इट। You can also watch English version of this video in our playlist. Thanks for watching.